हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग। तो आज हम इन सब टॉयज की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो इनको पहले उतारते हैं। ये तो ऐसी है पुराने तो इसको करते हैं अभी। तुम कैसे करते हैं गाइस। तो ये तो मैंने खोल दिया। अब इसको ऐसे करेंगे। वाओ, तो गाइस ये भी देखो, इतने सारे रुपए। ये तो बहुत सारे हैं, देखो 500 के भी बहुत सारे हैं। तो वानी ने तो बिल्कुल सब्र ना रखते सारे खिलौने निकाल दिए। गाइस ये देखो, नई वाली कार। ये तो पुरानी, देखो पुरानी। ये देखो गाइस कितनी बढ़िया कार है। इसको देखो एक बार, ये बहुत भारी है गाइस। इसको देखो और इसको देखो, कितना डिफरेंस है इन दोनों में। ये देखो कितनी ऊंची आगे से। तो इसकी भी अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो सभी चीजों की 1-2 ले लें, दोनों की तो गाइस ये देखो, ये है एक जेसीबी जो कि है इसकी दूसरी बहन, और ये तीसरी जेसीबी, ये है इसका भाई। ये दो एक साथ। तो गाइस ये तो बहुत अलग है। देखो इसका ये वाला छोटा, इसका ये वाला बड़ा। ये देखो गाइस, ये है और ये देखो इसका नाम पता नहीं क्या है, रॉयल स्टार। तो ये लग्जरी कार है। ये टेस्ला की दूसरी बहन लग रही है मेरे को, तो टेस्ला वाली गाड़ी की तरह। और ये है थार जो कि बहुत बड़ी है। इसमें कोई बैठा नहीं है गाइस, देखो। बल्कि इसमें तो सिद्धू भाई बैठे हैं, इसमें सिद्धू भाई बैठे हैं, इसमें कोई नहीं है। साइड में भी देखो खुली, इस साइड से अलग है, इस साइड से भी एक जैसी है। आगे से अलग, साइड से अलग। इधर भी सिद्धू भाई है, इधर भी। तो इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे दूसरे पार्ट में, जो कि आने वाला है कल या अभी आएगा। तो इनकी अनबॉक्सिंग उसी पार्ट में करेंगे। तो इनको हमने आपको दिखा दिया, तो इनकी अनबॉक्सिंग अब दूसरी वीडियो में करेंगे। इनको बाद में करेंगे इनकी अनबॉक्सिंग। हम अब नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। बाय बाय। तो गाइस ये भी खोल लेंगे अगली में। तो बाय बाय।